हेलो फ्रेंड्स, आई एम बैक विद अ न्यू वीडियो। तो दोस्तों आज हम जैसे कि आए हैं, मेरे पीछे आप देख सकते हैं राष्ट्रीय रेल संग्रहालय यानी कि नेशनल रेल म्यूज़ियम। दोस्तों आज हम इसके बारे में बताएंगे आपको, इसकी कितने की टिकट है और इसके अंदर कौन कौन सी ट्रेनें हैं। दोस्तों कौन कौन सी ट्रेनें सबसे पहले चलना स्टार्ट हुई, कोयले वाली, उसके बाद कौन सी स्टार्ट हुई। दोस्तों इसकी पूरी हिस्ट्री के बारे में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा इसके अंदर। तो दोस्तों प्लीज़ ये वीडियो स्किप मत करना दोस्तों, एंड तक देखना। तो दोस्तों ये किसके लिए अच्छा है, किसके लिए अच्छा नहीं है, तो दोस्तों मैं ये सब आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो दोस्तों चलते हैं इसके अंदर, चलो फॉलो इट गाइस। दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, यहाँ की जो टिकट है वो 50 रुपये की है। दोस्तों स्कूल वालों के लिए तो यार फ्री है, स्कूल ट्रिप के लिए, पिकनिक के लिए। तो दोस्तों जैसे कि मेरे पीछे आप ट्रेन देख सकते हैं, ये मैसूर महाराजा का सैलून था। तो दोस्तों ये एक सैलून नहीं, एक तरह से यार ये बताऊं तो इसमें बेडरूम भी है, लॉन्ज भी है। उनका एक तरह से प्रॉपर बहुत अच्छा 5 स्टार करके कर रखा था ये। तो दोस्तों इसकी जो फीस थी ना वो कम से कम 2500 की थी। दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि मैसूर महाराजा की लॉन्ज भी, बैठक भी। दोस्तों ये 3.28 फीट लंबा था। दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये ट्रेन दिखने में ही कितनी अच्छी लग रही है। इसके अंदर यार अगर बैठक होगा, सैलून होगा, प्रॉपर आराम से उठो, कोई दिक्कत नहीं, प्रॉपर घर जैसे फीलिंग आएगी। तो दोस्तों आइए चलिए, यहाँ पे और भी ट्रेनें हैं, उनके बारे में भी आपको बताता हूँ। तो दोस्तों मैं अभी यहाँ पे फर्स्ट टाइम आ रहा हूँ। दोस्तों चलिए चलते हैं। दोस्तों आप मेरे पीछे भी एक ये ट्रेन देख सकते हैं। दोस्तों ये ट्रेन है जो हमारे यहाँ सबसे पहले चलती थी, कोयले वाली। दोस्तों इसके पीछे इंजन है। दोस्तों उसमें सामान लाना ले जाना इन सब चीज़ों का ये काम करती थी। दोस्तों ये फैमिली के लिए, अब नॉलेज के लिए, किसी को इस पर प्रोजेक्ट बनाना है तो उसके लिए ये बहुत अच्छी जगह है। दोस्तों मैं तो कहूँगा फैमिली को लेके, किड्स को लेके, बच्चों को लेके अपने एक बार यहाँ तो ज़रूर आओ। दोस्तों यहाँ पे बच्चों के लिए भी ट्रेन है दोस्तों, वो मैं आपको बताऊँगा अभी आगे। दोस्तों चलते हैं और भी घूमते हैं ये। तो दोस्तों मेरे पीछे ये आप देख सकते हैं रेल गार्डन। दोस्तों इसमें पूरा रेल का बना रखा है। और देखिए दोस्तों ट्रेन भी आ रही है, मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए जल्दी आइए वरना मिस हो जाएगी। दोस्तों ये देखिए ये हमारी ट्रेन आ गई है। तो दोस्तों ये वाली ट्रेन है जो सामान ले जाती है। ये देखिए एक और आ गई, उसमें कोयला भरा जाता है उस ट्रेन में। और ये वैसे जो बॉक्सेस होते हैं ये वो ले जाती है। ये देखिए इसके अंदर कोयला या कुछ भी सामान जो होता था वो ले जाती थी। हमारे रेलवे गार्डन में एक छोटा सा लोटस टेम्पल भी बनाया हुआ है। उसके आसपास देखो दोस्तों, ये आ गई दोस्तों ट्रेन जिसमें कि लोग सफ़र करते हैं, आते हैं जाते हैं। आगरा से दिल्ली, दिल्ली से मुंबई, मुंबई से कोलकाता, कोलकाता से हैदराबाद। दोस्तों ऐसी सफ़र करते जाते हैं। तो दोस्तों ट्रेन का भी मज़ा, ट्रेन में भी यार अलग ही एक मज़ा है। ट्रेन में भी सफ़र करने का जो मज़ा है ना वो अलग ही मज़ा है। दोस्तों चलिए आइए अब और आगे ट्रेनें देखते हैं, उसके बारे में बताता हूँ आपको। दोस्तों बाकी ट्रेनों में से ये भी एक ट्रेन है। दोस्तों ये ट्रेन इंग्लैंड में बनाई गई थी जिसका नाम था DHR B777। तो दोस्तों ये ट्रेन और ट्रेनों से बहुत हटके एंड यूनिक है। दोस्तों इसका जो इंजन है ना, दोस्तों इसका इंजन स्टीम इंजन है। दोस्तों ये बाकी ट्रेनों से फास्ट चलते हो। जो दोस्तों इसके अंदर पैसेंजर बैठ सकते हैं ना, वो दोस्तों सिर्फ 16 पैसेंजर बैठ सकते हैं इसके अंदर। इसके अंदर सीटेबल सिर्फ 16 पैसेंजर्स की ही है, इससे ज़्यादा नहीं है। दोस्तों ये ट्रेन 1881 में बनाई गई थी। हेलो फ्रेंड्स, तो दोस्तों ये ट्रेन सबसे अलग है। पहले तो दोस्तों मैं इस ट्रेन का नाम बता दूं आपको। इस ट्रेन का नाम है WCG सर लेस्ली विल्सन।
दोस्तों ये सबसे अलग क्यों है, अब वो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों सबसे अलग इसलिए है क्योंकि ये ना स्टीम से चलती है ना कोयले से चलती है। दोस्तों ये सिर्फ चलती है इलेक्ट्रिक से, जैसे आजकल मेट्रो चल रही है इलेक्ट्रिक से। तो दोस्तों ये भी वैसे ही चलती है। और दोस्तों ये लंदन में बनाई गई थी सन 1928 में, और ये चली थी सिर्फ सन 1974 यानी कि 1974 तक। अब कहोगे 1974 तक क्यों? क्योंकि ट्रेन, ये वाली ट्रेन जो है वो सिर्फ एक मालगाड़ी थी। तो दोस्तों ट्रेनें हम बहुत देख चुके हैं और हम बहुत अंदर से भी दिखा दी ट्रेनें, कौन कौन सी है, किस किस सन में बनी थी और कौन कौन सी ट्रेन किस किस यूज़ में आती है, सारी ट्रेनें दिखा दी। दोस्तों अब हम बढ़ते हैं म्यूज़ियम की तरफ, नेशनल रेलवे म्यूज़ियम, राष्ट्रीय रेल संग्रहालय। यार तो देर किस बात की, ट्रेनें देख ली, अब ज़रा म्यूज़ियम के भी मज़े लेते हैं अंदर से। और दोस्तों उसकी एक बात खासियत बता दूं आपको, यहाँ पे आपको खाने पीने के लिए भी सब कुछ मिल जाएगा। यहाँ पे कैंटीन भी अवेलेबल है, ऐसी बात नहीं है कि आपको घर से ला के खाना पड़ेगा पिकनिक की तरह। नोट यार, अगर आपको नहीं लाना पसंद तो आप यहाँ पे भी खा सकते हैं, यहाँ पे कैंटीन भी अवेलेबल है। तो चलिए चलते हैं रेल म्यूज़ियम में, अब दिखाता हूँ आपको अंदर से म्यूज़ियम। तो चलिए दोस्तों इसके बारे में मैं आपको बता दूं, इसमें महात्मा गांधी जी की अस्थियां गई थी। मेरी आवाज़ अगर धीरे आ रही हो तो सॉरी, क्योंकि यहाँ पे वीडियो बनाना अलाउड नहीं है, मैं चोरी छुप के वीडियो बना रहा हूँ। तो देखिए ये थी वो ट्रेन जिसमें अस्थियां गई थी महात्मा गांधी जी की, देख लीजिए। और ये वो ट्रेन है जो, ये एक तरह का रेस्टोरेंट है, रेस्टोरेंट ट्रेन है ये, देखिए। दोस्तों ध्यान से देखो, ये सब वो है जिसमें सब कुछ लिखा हुआ है, भारत छोड़ो आंदोलन, क्विक इंडिया सिम, वो है साइमन भारत छोड़ो आंदोलन, ये वो है दोस्तों। तो प्लीज़ इसके लिए लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है यार, आप सब लोगों के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, वो भी चोरी छुपके। फाइन है अगर पकड़ा गया तो प्लीज़ यार लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना चैनल। दोस्तों हम पूरा रेलवे म्यूज़ियम भी घूम चुके हैं और मैं आपको अलग अलग ट्रेनें भी दिखा चुका हूँ कि कौन कौन सी ट्रेन किस चीज़ के लिए और कौन कौन सी ट्रेन किस से चलती है, मैं आपको ये सारी चीज़ें दिखा चुका हूँ। और दोस्तों रही बात म्यूज़ियम की, तो यार सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि मैंने चोरी छुपे वहाँ पर वीडियो बनाई थी सिर्फ़ और सिर्फ आप लोगों के लिए, आपको दिखाने के लिए, आपको बताने के लिए। यार नॉलेज अच्छी आएगी। आप, मैं तो कहता हूँ यहाँ पे फैमिली आओ, आप अपने बच्चों को ज़रूर लाइए यहाँ पे, अच्छा उनकी नॉलेज बढ़ेगी कि पहले कौन सी ट्रेनें चलती थी और अब कौन सी ट्रेनें चलती हैं। और यहाँ पे एक ट्रेन भी है जो आपका पूरा यहाँ पे घुमा सकती है और आपको दिखा सकती है यहाँ पे किस किस तरह की ट्रेनें हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर, नीचे मेरे को कमेंट में बताना कि मैं अगली जगह कहाँ जाऊँ। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।